बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एलियम सीपा के बारे में बात करेंगे, जिसको हम सर्दियों की मेडिसिन भी कह सकते हैं। सर्दियों की बड़ी ही ये आला मेडिसिन है। आपको फ्लू है, छींकें आ रही हैं, तो आप फ़ौरन ये मेडिसिन यूज़ करें। 10 कतरे आधे कप पानी में मिलाकर दिन में 3 टाइम लें। आपकी फ्लू, छींकें फ़ौरन ठीक हो जाएगा। तो इस मेडिसिन को आपने याद रखना है, एलियम सीपा फॉर विंटर सीज़न। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं, वो आप ज़रूर देखिएगा। और अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।